पक्षी तो आसमान में उड़ती है, लेकिन ये कौन पक्षी है जो पानी में उड़ रही है, ऐसा आप सोच रहे हैं। इस पक्षी का नाम तो पफिन बर्ड है और यह बर्ड ज्यादातर मछलियों का ही शिकार करती है, लेकिन इसके पास ऐसे पंख हैं जिससे यह पानी के अंदर भी तैर सकती है। और अब आप सोचेंगे कि यह पानी के अंदर रहने वाली कोई बर्ड है और यह हवा में नहीं उड़ सकती, लेकिन ये हवा में 90 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ती है। और इसकी इतनी सारी खूबियों में सबसे सुंदर इसका डांस है, जो यह मेल बर्ड को अट्रैक्ट करने के लिए करती है।